everyone, welcome back to my class. Today we will do second portion. We'll do the remaining portion of the chapter 2, the emperor's new clothes. लास्ट टाइम आपको पता है कि हमने कहाँ पे स्टॉप करा था, हमने कहाँ पे स्टॉप करा था? एक राजा था जो बहुत घमंडी था, जो हर टाइम हर घंटे जो है अपने क्या करता था, क्लोथ्स को बदलता था और शो ऑफ करने के लिए अपने सिटी में जाता था, लोगों को दिखाता था कि देखो मेरे पास कितने अच्छे क्लोथ्स हैं। एक दिन क्या होता है, कौन आ जाता है, झूठे लोग आ जाते हैं और क्या करते हैं, वो राजा को भड़काते हैं। क्या भड़काते हैं कि आपके राज्य में कोई भी ऐसा नहीं है जो आपको अच्छे से अच्छा कपड़ा सिल के दे, आपके राज्य में ऐसे लोग नहीं हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, हमें पता है कि आपके ऊपर कौन सा कपड़ा, कौन सा कलर और कौन सा पैटर्न सूट होगा। तो लेकिन वो कपड़ा कैसा है, वो इनविजिबल है, यानी कि वो दिखाई नहीं देता। तो राजा ने लालच में क्या करा, उन्हें पैसे दे दिए और कहा कि ये वर्क कब से शुरू करना है, आज अभी और इसी वक्त से। यहां तक हमने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? अब नाउ लेट्स स्टार्ट द नेक्स्ट पोर्शन ऑफ दिस स्टोरी। नाउ लेट्स बिगिन विद द नरेटर। ओपन पेज नंबर 25। नरेटर: The rogues immediately put up two huge loops and they pretended to start working. They asked for the finest silk and the brightest gold, but they put these into their pockets. They worked day and night at the empty looms. अब क्या हो गया? Rogues ने क्या करा? Rogues हुआ rogues. Rogues are the trick पीपल, ठगी लोग, ओके? तो रोग्स ने क्या करा, तुरंत जाके वीविंग मशीन में लूम को, टू ह्यूज लूम्स डाले, यानी के जिसे हम धागा बुनते हैं वो डाला और क्या करा, क्या शो करा कि उनका वर्क स्टार्ट हो गया। लेकिन एक्चुअल में क्या है, वो क्या था, एम्प्टी था, वहां पे कोई धागा नहीं था, कुछ नहीं था, वो क्या था, झूठ बोल रहे थे, वो एम्प्टी था। और उन्होंने क्या पूछा, उन्होंने कहा कि सबसे फाइनेस्ट यानी कि सबसे अच्छा सिल्क और गोल्ड लेके आओ। उन्होंने क्या करा, राजा के खजाने से सिल्क और गोल्ड मंगवाया। लेकिन सिल्क और गोल्ड उन्होंने कपड़ा सिलने के लिए नहीं मंगवाया, किसके मंगवाया, उन्होंने वो चीज अपनी पॉकेट में रख ली और दिन रात वो खाली लूम पे काम कर रहे थे। तो नरेटर: The emperor decided to send someone to find how the weavers were getting on. I will send my faithful old minister to the weavers. He is a clever man. So emperor ne kya decide kara ki main apne sabse imandar aur sabse intelligent kisko bhejunga, old minister ko, ki wo jaake dekhe ki kya wo weavers acche se work kar rahe hain ya nahi kar rahe hain. Now, what happened then? So the old minister went into the room where the two rogues sat working at the empty looms. He stared and stared. What he was doing? वो जाके रूम में देखने गए और उसने क्या देखा, उसने वो बहुत देर तक उन्हें घूर घूर के देखता रहा. Minister was thinking, I can't see anything, but he did not say anything. Weavers, step a little closer. Is this not a beautiful pattern? And the colors, are they not wonderful? The poor minister put on his spectacles and bent over the looms, but he could not see anything because there was nothing to see. अब क्या होता है? Minister बहुत परेशान होता है. Minister पूछता है, I can't see anything. So what the Weaver said, come closer, थोड़ा पास आओ और देखो क्या ये बहुत ब्यूटीफुल नहीं है, क्या इसके जो कलर पैटर्न है वो अच्छे नहीं है, क्या इसमें जो मैंने रंग डाले वो अच्छे नहीं है. What he was very old, so he used to put specs, वो चश्मा पहनता था. So when he put his specs on, उसने क्या देखा, उसने कहा I can't see anything, मैं कुछ नहीं देख सकता, मुझे कुछ दिखाई नहीं देता. Then, is it possible that I am unfit for my office?
Certainly, no one must know it. Am I a fool? I will never say that I cannot see the stuff. Weavers, well, sir, what do you think of it? Minister, oh, it is beautiful. The colors are gorgeous and the pattern is very fine. I shall tell the emperor that I am very pleased with your work. Now, what he was doing? Minister to kuch dikhai nahi de raha tha. He cannot see anything. So he was thinking that what should I do? Am I unfit for this office work? Kya main is office work ke layak nahi hu? Ya mujhe kuch dikhai nahi de raha hai aur main bahut bura ho gaya hu, mujhe kuch dikhai nahi de raha, main kaise emperor ko kya batau? फिर उसने एक दिमाग लगाया, उसने कहा जो नहीं दिख रहा है मैं उसी की तारीफ करूंगा. व्हाट ही सेड, यस इट इज वेरी ब्यूटीफुल, द कलर्स एंड पैटर्न इज वेरी गॉर्जियस एंड द एम्परर विल आल्सो लुक वेरी नाइस इन दिस, ही इज वेरी प्लीज विथ हिज वर्क. क्या होता है फिर एम्परर को वो जाके क्या कहता है कि यस आई एम वेरी सैटिस्फाइड विथ देयर वर्क. वीवर्स, वी आर वेरी ग्लैड इनडीड टू हियर यू सो से. नरेटर, सून एवरीवन इन द सिटी वाज टॉकिंग अबाउट अ वंडरफुल क्लॉथ दैट द टू वीवर्स वर मेकिंग. द एम्परर वांटेड टू सी द क्लॉथ टू, सो विद हिज मिनिस्टर ही विजिटेड द टू रोज हु वर वीविंग रैपिडली. Who were weaving rapidly, day after day without any thread. Now what happened? Minister ne sab kuch approve kar diya. He approved everything. And day by day, jaise jaise din badh rahe the, all the people in the city are talking about this wonderful piece of cloth. कि एम्परर ने इतना अच्छा क्लॉथ बनवाया है, इट्स सच अ गॉर्जियस एंड ब्यूटीफुल पैटर्न एंड हाउ ही विल लुक, वी वांट टू सी. ऑल द पीपल्स वर टॉक, ऑल द पीपल ऑफ द सिटी आर टॉकिंग अबाउट दिस ब्यूटीफुल एंड दिस यूनिक इनविजिबल क्लॉथ. ओके, नाउ इन द नेक्स्ट क्लास, दिस इज फॉर टुडे. इन द नेक्स्ट क्लास वी कंटिन्यू विद दिस पोर्शन, विद दिस स्टोरी. Your homework is that you will be reading the first and the second portion of this chapter. Do read it and we'll see you soon in the next class. Till then, bye-bye.